मैं रात को सोने जाता हूँ तो नींद नहीं आती कई बार। रात को अचानक उठ के बैठ जाता हूँ पसीने और एंजाइटी के साथ। दिमाग में घूमता रहता है सारा दिन जो हुआ। बंदा ना कभी कभी बड़ा मजबूर हो जाता है यार, चाह के भी ना कुछ कर नहीं पाता है। जिसने भी मेरे पे भरोसा किया था ना सर, उन सब की उम्मीदों पे पानी फेरा है मैंने। और मैं कुछ नहीं कर सकता यार। क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है ना, मैं बस इंतजार कर रहा हूँ कि एक वक्त आएगा जब सब ठीक हो जाए, मैं खुश हो जाऊं। पैसों की जरूरत है पापा। अब क्या खरीदना चाहते हो? एक नई जिंदगी। इस जिंदगी में क्या खराबी है? अच्छा क्या है पापा? बहुत जिम्मेदारियां हैं मेरी। यहाँ कोई माई का लाल हमको पहचान नहीं पाएगा सर। अंदर से कुछ और ही है और बाहर से मजबूर। किसे चाहिए मन का सोना, आंख की मोती, किसे पड़ी? अंदर क्या होती रेत है।